राम राम सा सभी ने। जैसे हम इस साल दीपावली नवरात्रा में जो सोनालिका कंपनी की तरफ स्कीम चल रही है जिनमें 15,551 इनाम है। यह स्कीम 4 अगस्त तो 31 अक्टूबर के बीच में जितना भी किसान आदमी श्री सांवरिया ट्रैक्टर सोनालिका चित्तौड़ गंगरार कपासन और रासमी 4 ही जगहों जो भी खरीदिया वहां महीने 16 तो ट्रैक्टर है 60 HP का, 17 टाटा की पंच काना है, 111 रॉयल इनफील्ड बुलेट मोटरसाइकिल है, 175 हीरो साइन मोटरसाइकिल है। यूं कर छोटा मोटा सब इनाम 15,551 इनाम पूरा भारत में। ये इनाम कल है 12 फरवरी 2025 में सुबह 10 बजे लाइव प्रसारण यूट्यूब और फेसबुक का माध्यम खुली। सभी किसान भाइयों निवेदन है कि सभी ने अपने श्री सांवरिया ट्रैक्टर सोनालिका शोरूम रेलवे स्टेशन चित्तौड़ बधारनो है कल सुबह 10 बजे।